अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ीउल मुज़लिमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद उमर अली कादरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हुस्न नात बाबुल इल्म कुरान अकाडमी ज़ेर एहतमाम। नाज़रीन, आइए मैं अपने मेहमानों के साथ तारुफ़ करवाता हूँ। आज की इस महफ़िल में, आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है खूबसूरत आवाज़ जनाब मोहम्मद सुफ़ियान अली निज़ामी साहिब। और नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं ख़तीब अहले सुन्नत फ़ाज़िल नौजवान हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मुज़म्मल सुहेल कलानी साहिब। उनके साथ आज की इस ट्रांसमिशन में, इस प्रोग्राम में बड़े ही खूबसूरत हमारे मेहमान गुजरांवाला में तशरीफ़ लाए और खलीफा मजाद आस्ताना आलिया सखी सुल्तान बहू सुल्तान शरीफ से जनाब खलीफा मजाद मोहम्मद शहजाद सुल्तानी साहिब खुश आमदीद कहता हूँ तमाम मेहमानों को इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का आगाज़ हम आयात बय्यनात से शुरू करते हैं। आइए बड़े ही खूबसूरत अंदाज में अल्लाह का कलाम पढ़ने वाले कारी जनाब ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा कारी सुफ़ियान अली निज़ामी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जू'i वनक़्सिन मिनल अम्वालि वल अन्फुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमह व उलाइका हुमुल मुहतदून। इन्नस सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह